यात्रीगण कृपया ध्यान देंगे, आसनसोल से चल के बर्धमान को जाने वाली लोकल ट्रेन 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे आ रही है। आसनसोल बर्धमान लोकल 4 नंबर प्लेटफॉर्म में आसছে। बर्धमान যাওয়ার জন্য लोकल ट्रेन 4 नंबर प्लेटफॉर्म में आसছে। बर्धमान जाने के लिए लोकल गाड़ी 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे आ रही है। Thank you.